छोड़ेंगे। लूज, वेरी गुड। ये आपकी हड्डी सेट की रहेगी, तो काम किया आपके मसल पे काम करेगा, आप हड्डी पे काम करोगे। देखा होगा आपने वीडियो में चटर घूमता है, तो इस तरीके से अगर आवाज आती है तो बोलना नहीं है, ठीक है। बदन जितना ढीला छोड़ सकते हो उतना ढीला छोड़ दीजिए, ठीक। बदन दूर छोड़ेंगे, बदन दूर छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधे लेटेंगे, ढीला छोड़ेंगे, एक लंबा सांस, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेके छोड़ेंगे, उल्टे उल्टे लेटेंगे, दोनों हाथ पीछे रखिए, ऐसे आगे सर आगे, कंधों में दर्द तो नहीं आता है, इजी। थोड़ा सा छोड़ेंगे, लूज छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधे लेटेंगे, एक लंबा सांस लेके छोड़ेंगे, सेट कोने में आ जाएंगे, सीधे लेटेंगे, कोने में आ जाएंगे, ठीक। ये वाला हाथ इस तरीके से रखेंगे, हल्का सा उठाएंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी गुड। देखिएगा मैंने आपको एक बात समझाई थी कि जब भी आपको बैठना है करवट से नहीं बैठना है, करवट से बैठना, ठीक। डायरेक्ट नहीं उठना है, अदरवाइज एडजस्टमेंट कर लो। लूज छोड़ेंगे, लूज छोड़ेंगे, लूज छोड़ेंगे, या खड़े हो जाएंगे, इस तरीके से खड़े होकर दोनों हाथ इस तरीके से पीछे रखेंगे, हल्का सा देखिएगा। आपको अपनी कमर पे ना मेरी सीने पर रख के पूरा वजन ऊपर छोड़ देना, ठीक। पैर नहीं रखेंगे, चल के देखिए कैसे लग रहा है, चल के देखिए पहले में और अब में क्या डिफरेंस लग रहा है। जैसे आपने बताया था कि आपको पैरों में खिंचाव आ रहा था, तो अभी भी खिंचाव है या खिंचाव हल्का लग रहा है आपको? ये हल्का लग रहा है। अच्छा, बॉडी के स्ट्रेंथ इस वक्त की बताइए, जो यहाँ पर दर्द था वो उस वक्त कैसा लग रहा है? वो तो सही लग रहा है। कितना परसेंट आराम दिखाई दे रहा है इस वक्त? हाँ जी, 50% लग रहा है। 50% आराम लग रहा है। मतलब आपका ये पहला सेशन है, पहले सेशन में आपको 50% आराम दिखाई दे रहा है। ओके, थैंक यू।